ارم صدیقی صاحبہ، یہاں موجود سماج وادی پارٹی کے تمام مزید شخصیات، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، بھائیوں اور بہنوں، آج آفس کا افتتاح ہے اور ماشاءاللہ بہت کافی لوگ یہاں جمع ہیں. میں سب سے پہلے سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اتنی بڑی تعداد میں یہاں جمع ہوئے. سیاست میں ہمیں جگہ بنانا بہت ضروری ہے. اگر اس ملک میں عزت آبرو کی زندگی گزارنا ہے تو ہماری سیاست میں طاقت ہونا بہت ہی ضروری ہے. آپ یقین جانیے ہماری سیاست صرف اور صرف سماج کے دبے کچلوں کو ان کا حق دلانے کی ہے. مجھے لوگوں نے یقین دلایا، لوگوں نے مجھے بتایا کہ ساجد صدیقی صاحب کو اگر ٹکٹ دیا جائے گا تو یہ ایمانداری سے کام کریں گے. میرے بہت سارے نگر سیوک چن کے آئے تھے، میں ان کو ٹکٹ نہیں دے رہا ہوں کیونکہ ہمارے معیار تو صحیح نہیں اترے. جیتنے کے بعد انہوں نے پیسے کمانا شروع کر دیے، جیتنے کے بعد انہوں نے بلڈروں کے پاس جا کر گھر دیکھنا، کوئی گھر بنا رہا ہے وہاں سے اس کو مدد کرنے کے بجائے اس سے پیسے مانگنا، اس طرح کی چیزیں میں برداشت نہیں کر سکتا. میرا مقصد ہے کہ میرے ساتھ جو لوگ کام کرنے آئے وہ صرف اور صرف مخلوق کی خدمت کرنے کا جذبہ لے کر آئیں تو میں کامیاب ہوں. میں 6 سال تک راجیہ سبھا میں رہا، میرا دوسرا دم ایم ایل اے کا ہے. یقین جانیے ہم نے کبھی پیسے کا منہ نہیں دیکھا، ہم نے ہمیشہ ظلم کے خلاف مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہو کر کے، چاہے پارلیمنٹ ہو، چاہے اسمبلی ہو، چاہے آج سڑک ہو، ہر جگہ ہم لوگ یہ آواز اٹھاتے ہیں. اور ہمیں آج ضرورت ہے کہ اپنے نمائندوں کو جیتا کر لایا جائے. کہتے ہیں اپنے پیدا کیے سورج کی دعائیں مانگو، اپنے پیدا کیے سورج کی دعائیں مانگو، بھیک مانگی ہوئی کرنوں کا بھروسہ کیا ہے. آج جب بجٹ نکلتا ہے، بجٹ میں دیکھا گیا کہ ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر صاحب کے برتھ ڈے پر 1 کروڑ روپیہ خرچہ سرکار کرتی ہے، ہم نے تالیاں بجا کر سواگت کیا اس کا، ہم نے اس کا اپوز نہیں کیا. جب بجٹ کے اندر 8 کروڑ روپیہ گنپتی میں خرچہ ہوا تو ہم نے بہت خوشی کا اظہار کیا کہ اس ملک میں مذہب کے لیے سرکاریں خرچ کرتی ہیں، مذہب کا سمان کرتی ہیں، مذہب کا عزت کرتی ہیں، اس لیے ٹیکس کے دیے ہوئے پیسے سے 8 کروڑ روپیہ گنپتی میں خرچہ ہوا ہمیں خوشی ہے. لیکن میری عید بقرعید رمضان پر 1 پیسہ خرچ ہے؟ میں بھی اسی ملک کا رہنے والا ہوں. تو آپ کو خوشی ہوگی کہ سماج وادی پارٹی کے صرف 9 ممبر، 227 کے ہاؤس میں 9 ممبر کی ویلو بہت کم ہوتی ہے، لیکن 9 ممبروں نے لوہا منوایا اور آج اللہ کا کرم ہے بقرعید پر پیسے جو لوگ کماتے تھے ان کے پیسے بند کر کے مسلمانوں کے بقرعید پہ جتنے سلاٹر ہاؤس میں بکرے آتے ہیں سب کے سب فری کروایا گیا اور آج 4 سالوں سے آپ کو 1 روپیہ نہیں دینا پڑا. یہ سماج وادی پارٹی نے کروایا اور کسی نے نہیں کروایا. آپ کو پتا ہے کہ جب بچے، چھوٹے بچے اسکول جاتے ہیں تو پرائیویٹ اسکول والے بسوں میں بس لے جاتے ہیں، لیکن میونسپلٹی کے اسکول والوں کو کبھی بس میں نہیں لے جاتی ڈی ایس ٹی. ہم نے، ہمارے لوگوں نے سب سے پہلے مانکو شیواجی نگر جہاں میرا ایریا ہے وہاں میونسپلٹی کو قانون دکھا کر مجبور کیا گیا کہ میونسپلٹی میں پڑھنے والے بچوں کو بھی ڈی ایس ٹی کی بسز آج گونڈی میں سب کو لا کے بس چھوڑتی ہیں اسکول کے اندر. یہ ہم لوگوں نے کروایا. اگر پورے ممبئی میں کہیں بھی کولابا سے لے کر دہیسر تک ڈیجیٹل بورڈ پر پڑھائی شروع ہوئی میونسپلٹی کے اسکول میں تو سب سے پہلے میرے علاقے گونڈی میں شروع کر گئی کیونکہ ہم لوگوں نے آواز اٹھایا اور کام کیا. 3 بڑے بڑے 25-25 کروڑ روپیہ لگا کر کے 3 بڑے بڑے اسکول کارپوریشن کے گونڈی میں شروع کیے گئے. پانی نہیں تھا گونڈی میں. میں اپوزیشن میں ہوں، سرکاریں میری بات نہیں سنتی، مجھے کہ ایکسٹرا فنڈ نہیں ملتا، لیکن جو فنڈ ملتا وہی فنڈ ایمانداری سے لگ گیا تو اللہ کا کرم ہے کہ آج گونڈی کی ساری سڑکیں بن گئی، گونڈی کے گٹر بن گئے، گونڈی میں پانی آنے لگ گیا. پیسہ نکلتا ہے سرکاری خزانے سے، لیکن کہا تھا راجیو گاندھی نے 1984-85 میں کہ 100 روپیہ نکلتا ہے تو 85 روپیہ بےمانی اور بھرشٹاچار میں جاتا ہے، 15 روپیہ صرف جگہ پہ لگتا ہے. لیکن ابو عاصم کے علاقے میں کوئی مائی کا لال 1 روپیہ لے نہیں سکتا، پورا روپیہ لگا پاتا. مجھے پیٹ بھرا آدمی چاہیے، بھوکا آدمی نہیں چاہیے. میں چاہتا ہوں الیکشن میں بہت پیسہ کم خرچ کریں گے. جتنا کم خرچ کریں گے اتنا زیادہ محنت کریں گے، اور زیادہ خرچ کریں گے تو سوچیں کہاں سے کماؤں، کہاں سے واپس لاؤں. دن بھر یہ لگا رہا گیا 50 لاکھ خرچہ ہو گیا تو 1 کروڑ کا کماؤں تاکہ اگلا الیکشن بھی لڑنا ہے. میں آپ سے گزارش کروں گا، خاص طور سے مسلمانوں سے کہوں گا
की ओर देने के लिए, मेहनत करने के लिए आप लोग अपने पास से इनको मदद कीजिए और आगे बढ़ाइए, ताकि ये आदमी कल ये कह सके कि इस गली के लोगों ने मेरे साथ पैदल चल के मेरे लिए काम किया है, मैं इनके लिए अपने बदन का आखिरी खतरा भी निछावर करके इनका काम करूंगा, तब मजा आएगा, तब मजा आएगा दोस्तों। ये गुजारिश है मेरी आपसे, और मैंने अभी पहले भी कहा था साजिद से, अभी भी कह रहा हूँ, नीरम बैठी यहाँ पर, मैंने इनसे पूछा आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, इनका पोस्ट ग्रेजुएट, मैंने कहा क्या किया है, बोले एमकॉम किया है, अल्लाह का करम, एमकॉम करके जाएंगी हाउस के अंदर, तो जो जाहिल लोग आते हो रहे हो क्या बोल पाएंगे बेचारे, कम से कम ये बुक पढ़ेंगी, किताबें पढ़ेंगे, कानून क्या है, जब कानून मालूम पड़ेगा कि भाई इस देश का कानून सबके लिए एक है, तो जब दूसरे इलाकों में पैसा जाएगा तो ये लड़के इस इलाकों के लिए पैसा लाने की ताकत रखेंगे। खाली बात नहीं है, जनता के बीच में जाए, जनता की समस्याओं को सुने, और जाए हाउस के अंदर स्टैंडिंग कमेटी में जाए, और इम्प्रूवमेंट कमेटी में जाए, हेल्थ कमेटी में जाए, किसी कमेटी में भी जाए, उसमें पढ़ना पड़ता है। अब आज क्या हो बेचारा, अपोरी टपोरी आदमी चला जाता है, बेचारा सोचता है हाथ उठाओ पैसा लो निकल जाओ, वैसा नहीं चाहिए। पढ़ी लिखी औरत है, बच्ची है, इंशाल्लाह मुझे लगता है कि जरूर इंशाल्लाह ताला अबकी बार कारपोरेशन में, अबकी बार हमारे उम्मीदवार जो बहुत अच्छे अच्छे आए, अबकी बार हमें उम्मीद है पूरी, बस एक ही गुजारिश करूंगा आप लोगों से, देखिए हमारे वोट को बंटवाने की पूरी कोशिश हो रही है। मैं 22 साल से मुंबई में सब जद्दोजहद कर रहा हूं, एक आदमी भी कह दे कि वासिम तुमने यहां पर कौम के साथ धोखा किया, तुमने कौम को यहां बेचा, आपका जूता मेरा सर, पूरी ईमानदारी के साथ काम कर रहा हूं। लेकिन मेरे वोटों को बांटने के लिए भी कुछ लोग अगर आप खड़े हो जाते हैं कि मुसलमानों में कोई काम करने वाला नहीं, इसलिए मुझे हैदराबाद से आकर यहां उम्मीदवार खड़ा करना पड़ा है, अब वासिम को हराओ और मुझे जिताओ, अगर थोड़ा सा और मिल गया होता ना तो शिवसेना जीतती थी, अब वासिम नहीं जीतते थे, वो तो जीतने वाले नहीं थे लेकिन शिवसेना जीत जाती। आप बताइए, आप इस भीड़ से, पूरी मजमे से कोई आदमी निकल के बोलते कि अब वासिम तुमने बेमानी किया है, तुम झूठ बोलते हो, तो मैं आपकी बात सुनने को तैयार हूं, बिल्कुल नहीं भाई, बताइए आप, अगर मेरा ही वोट बांट देंगे तो कैसे चुन के आ सकते हैं? मुश्किल से 18-19 सीटें हैं जहां माइनॉरिटी के लोग चुन के आ सकते हैं, 227 सीटों में 19-20 सीटें हैं जहां माइनॉरिटी के लोग चुन के आ सकते हैं, वहां भी हमारे लोग गुस्से में आकर के खड़ा करते हैं कि भाई मैं जीतूं या नहीं जीतूं लेकिन इरम को, समाजवादी को जरूर हराऊंगा, ऐसे भी लोग हैं, टिकट नहीं मिला तो गुस्सा आ गया, मत देखिए दामन में बुलाए कि खा रहा है, बस ये देख कि गुलशन में किस तरह बहार है। ये कांटों का रास्ता है साजी, ये बिजनेस नहीं है, ये लोगों की मदद करना है। और कहा गया इस्लाम में कि सुबह से शाम तक अगर किसी एक आदमी के लिए तुमने कुछ कोशिश कर दिया, उसकी मदद कर दिया, तो अल्लाह ताला दीन और दुनिया दोनों में मदद करेगा। यही सोच के काम करो, ये सोच के काम करो, कारोबार करो। आपका बताया इन्होंने इरम ने कि मेरे पास एम्ब्रॉयडरी की फैक्ट्री है, एम्ब्रॉयडरी की फैक्ट्री से कमाओ, थोड़ा सा पैसा लाओ और अपनी मौन के दबे हुए लोगों की मदद करो, सरकारी खजाना लाओ और लोगों की मदद करो, तब अबू वासिम के साथ तुम सही दे सकते हो। ये गुजारिश करो, मैं गुजारिश करूंगा आप लोगों से, निवेदन करूंगा आप लोगों से, आप लोग जितने लोग खड़े हैं सब लोग ये समझिए कि अब वासिम आपका एक खादिम है, और आपकी लड़ाई सड़क से लेकर हाउस तक लड़ने के लिए तैयार है, लेकिन अगर आप मेरे साथ खड़े रहेंगे, मैं कमजोर भी हूं, आप जैसे लोग खड़े हो गए तो सबसे मजबूत मैं बन सकता हूं। आप लोग खड़े हो, हमारी गुजारिश है कि आने वाले जितने दिन बचे हैं, अभी तो इलेक्शन अनाउंस नहीं हुआ है, लेकिन अभी से आप लोग एक एक घर में जाएं, लोगों को समझाएं कि वोट बटना नहीं चाहिए, कोई गुस्से में आकर के वोट बटवा दे, हमारे यहाँ कोई भी खड़ा हो जाता है, मैं भी खड़ा हो रहा हूँ, कितना वोट लेगा, 200, 300, 500, क्या मतलब है, जीतना नहीं है। अभी शिवसेना बुलाएगी, बीजेपी बुलाएगी और बुला के बोलेगी कि भाई खड़े जा, तू कितना पैसा चाहिए, ले पैसा, जा खड़े हो जा, खूब गाली दे बीजेपी को, खूब गाली दे शिवसेना को, आगे बढ़, और मुसलमानों का वोट का क्या होगा उसे कटने से, मेरे 10 किलो दूध में एक कतरा लेमो का डाल दोगे, मेरा पूरा का पूरा दूध बर्बाद हो जाएगा। क्या बात है, हिम्मत करना, बड़ी मेहनत से मेरी मेहनत से भाग दौड़ कर रहा हूँ, और 5 साल के बाद ये वक्त मिला है कि हम अपने लोगों को चुन कर आए, और मुंबई में रहने वाले गलियों में जो जानवरों की जिंदगी गुजार रहे हैं, गतर बह रहा है, पीने का पानी नहीं मिल रहा है, हवा नहीं आ रही, अस्पताल नहीं है, स्कूलों की हालत खराब है, इसको सुधारने के लिए आप साथ दीजिए। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ इंशाल्लाह ताला अब की बार अगर मेरे पास जो मेरा सपना है वो पूरा हो गया, तो मुंबई में किसी की भी सत्ता आ जाए, जिसकी सत्ता आएगी कारपोरेशन में, उससे
ज्यादा कम नहीं, काम नहीं किया ना तो थूक करा मेरे मुंह के ऊपर, आपको यकीन दिलाकर जाता हूं आपके मेरा तजर्बा है इंशाल्लाह। हम लोग अब की बार बहुत ईमानदारी के साथ एक अच्छी टीम बनाना चाहते हैं और अब की बार अच्छी टीम हमारी बन रही है, अच्छे लोग साथ में आ रहे हैं। तो आपसे ये गुजारिश है आज इस मौके पर कि आप ये समझिए कि आपके घर की कोई आपकी बेटी, आपकी बहन, आपका भाई, आपका कोई घर का एक फर्जन, एक कोई शख्स लड़ रहा है, ये समझ के मदद कीजिए आप लोग। और अब की बार आने वाले में समाजवादी पार्टी को यहाँ से जरूर सदा आप दी कीजिए। स्वयं फाउंडेशन वो एक एनजीओ है, वो हम लोगों के साथ काम कर रही है उसमें, और प्लस एक मुस्लिम सेवा संघ है, ये एक है, ये भी मुस्लिम के ऊपर जो आरक्षण है उसके ऊपर, मुस्लिम के हक है उसके ऊपर, स्वयं फाउंडेशन के थ्रू हम लोग लेडीज लोगों के घर घर पहुंच के उन लोगों को जैसे बचत गट है और सेक्स नॉलेज है, ये सब कामों के ऊपर हमारी एनजीओ काम कर रही है। और हम लोग भी उनके साथ पिछले 2.5 साल से हम लोगों ने उस दिन बीएनसी स्कूल का सर्वे किया, बीएनसी उर्दू स्कूल में मराठी टीचर है, उर्दू टीचर नहीं है, हाँ मराठी टीचर जो है वो लोग है, उन लोगों के पास प्यून नहीं है, टीचर लोग प्यून का काम करते हैं। तो ये जो उर्दू स्कूल है उसके यहाँ पे हम लोग विजिट देके उसको और बेटर बनाने की कोशिश करेंगे। एजुकेशन के ऊपर हम लोग करना चाहते हैं, मतलब ये हम लोगों ने सोचा है कि जो अपने बीएमसी स्कूल है उसके अंदर हम लोग अच्छे तरीके से एजुकेशन देना चाहते हैं, जैसे अभी जो डिजिटल वो आया है ना एजुकेशन, उस बारे में, और दूसरा आया हेल्थ के ऊपर हम लोगों के जो बीएमसी हॉस्पिटल्स है उसके वहाँ पे अच्छी तरीके से ट्रीटमेंट मिले, जो ट्रीटमेंट प्राइवेट में है वही ट्रीटमेंट हम लोग इसमें बीएमसी हॉस्पिटल्स में उसको प्रोवाइड करें, ये चीज आ गई। और लेडीज लोगों के लिए हम लोग क्या करना चाहते हैं, तो लेडीज लोगों के लिए जो लेडीज है उनका ज्यादातर प्रॉब्लम आज की तारीख में क्या है, महंगाई बहुत ज्यादा है, एक के कमाई पे घर चलता नहीं है। तो हम लोगों ने सोचा है कि घर घर में जाके लेडीज लोगों के लिए घर में रह के उनको कुछ ना कुछ छोटा मोटा काम धंधा स्टार्ट करने की। बिजनेस वुमेन पिछले 10 साल से हर घर घर में मेरे फैक्ट्री थ्रू वहाँ पे रोजगार पहुँचता है, सब लेडीज हम लोगों के साथ जुड़ी हुई है, कम से कम 50 हम लोगों के फैक्ट्री का जो भी छोटा मोटा काम है सब, जो भी धागा कटिंग है, बटन, काज बटन, ये सब काम एरिया की सारी लेडीज लोग करती है। और इसको और बढ़ावा मिले इसके लिए मैं ये उम्मीदवारी लड़ रही हूँ ताकि ये चीज को हम लोग और बढ़ चढ़ के करें। उर्दू सवाल यूपी में जो अभी आपसी कलह चल रही है पार्टी में, इसका असर मुंबई के चुनाव में पड़ेगा? नहीं नहीं पड़ेगा, यूपी में नहीं पड़ेगा, सब एक हो जाएगा, साइकिल निशान पर अखिलेश जी के नेतृत्व में चुनाव होगा और हम लोग जीतेंगे, यूपी में जीतेंगे, यहाँ भी जीतेंगे इंशाल्लाह, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। मुंबई में क्या एजेंडा रहेगा? एजेंडा वाला कॉर्पोरेशन के अंदर इक्वल पानी का डिस्ट्रीब्यूशन होना चाहिए, करप्शन खत्म होना चाहिए, जो पैसा निकलता है यहाँ पर म्यूनसिपलिटीज और अस्पतालों के हालात, सड़कों के हालात, गटर, पानी, ये सब सही होना चाहिए, इस पर दिन रात मेहनत की जाएगी और करप्शन को रोककर सारे पैसे को लोगों के विकास के लिए लगना चाहिए, सबसे मेन चीज़ है। जैसे कि हमेशा आपको देखा गया मुसलमानों के हित में काम करते हुए वोट देते, इस वक्त आप मुसलमानों के लिए क्या क्या एजेंडों पर काम? ऐसा नहीं कि मैं किसी एक के लिए नहीं, समाज के दबे कुचलों की बात कर रहा हूँ, समाज के दबे कुचले में आपने जो नाम लिया वो ज़्यादा आते हैं, इसलिए उस पर कोशिश करूंगा कि ज्यादा से ज्यादा काम करूँ।